हल्की बारिश में कमल और चमन विशाल झूठ के खेतों में थके हुए चलते हैं। गांव दूर तक फैला हुआ है। कमल की आंखें लालच से चमकती हैं क्योंकि वह चमन पर तिरछी नजर डालता है। उसके दिल में एक गहरा लालसा जन्म लेती है। कितना अद्भुत होगा अगर चमन का पैसा भी मेरे अधिकार में आ जाए, कमल सोचता है। उसकी महत्वाकांक्षा विशाल खेतों में गूंजती है। रात के आवरण में कमल की चाकू चमकती है क्योंकि वह सुनसान झूठ के खेत में चमन पर हमला करता है। चमन की चीख रात को चीरती है क्योंकि वह गिरता है। बारिश खून के साथ मिल जाती है क्योंकि कमल उसे कीचड़ से घसीटता है। जैसे ही कमल उसे जिंदा दफनाता है, चमन की मरती हुई निगाहें बारिश की बूंदों पर टिकी हैं, जो उसके अंत की मूक गवाह हैं। आह! कमल और लता एक शांत रात का खाना खाते हैं। बारिश खिड़की से नीचे गिरती है और लयबद्ध ढोल उनकी भोजन के लिए पृष्ठभूमि बनाते हैं। कमल हंसता है, उसकी आंखें बारिश की बूंदों पर टिकी हैं। लता पूछती है, चमन भाई नहीं आए? कमल का लहजा बदल जाता है। एक ठंडी सच्चाई घरेलू दृश्य को काटती है। मैंने चमन को मार डाला। लता फुसफुसाती है, किसी को मत बताना। हल्की बारिश में कमल और चमन विशाल झूठ के खेतों में थके हुए चलते हैं। गांव दूर तक फैला हुआ है। कमल की आंखें लालच से चमकती हैं क्योंकि वह चमन पर तिरछी नजर डालता है। उसके दिल में एक गहरा लालसा जन्म लेती है। कितना अद्भुत होगा अगर चमन का पैसा भी मेरे अधिकार में आ जाए, कमल सोचता है। उसकी महत्वाकांक्षा विशाल खेतों में गूंजती है। रात के आवरण में कमल की चाकू चमकती है क्योंकि वह सुनसान झूठ के खेत में चमन पर हमला करता है। चमन की चीख रात को चीरती है क्योंकि वह गिरता है। बारिश खून के साथ मिल जाती है क्योंकि कमल उसे कीचड़ से घसीटता है। जैसे ही कमल उसे जिंदा दफनाता है, चमन की मरती हुई निगाहें बारिश की बूंदों पर टिकी हैं, जो उसके अंत की मूक गवाह हैं। आह! कमल और लता एक शांत रात का खाना खाते हैं। बारिश खिड़की से नीचे गिरती है और लयबद्ध ढोल उनकी भोजन के लिए पृष्ठभूमि बनाते हैं। कमल हंसता है, उसकी आंखें बारिश की बूंदों पर टिकी हैं। लता पूछती है, चमन भाई नहीं आए? कमल का लहजा बदल जाता है। एक ठंडी सच्चाई घरेलू दृश्य को काटती है। मैंने चमन को मार डाला। लता फुसफुसाती है, किसी को मत बताना।